गाइस आप लोगों के लिए मैंने ये माइक्रोफ़ोन बुक किया है तो ये मेरे पास आ गया है। इसका नाम है ब्लू यटी। तो चलिए अपन इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि ये माइक कैसे यूज़ होगा मेरे आने वाले वीडियोस में। सो हाय गाइस, दिस इज सिद्धांत एंड यू आर वाचिंग सिड टॉक। तो ऐसा कुछ बॉक्स आपको देखने को मिलेगा। उस बॉक्स पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी और ये जो ब्लू यटी है ये सिर्फ अमेज़ॉन से अभी मिल रहा है, क्योंकि ये अमेज़ॉन ही इसको इंपोर्ट कर रहा है। ये इंडिया में नहीं बनता है, बाहर से इंपोर्ट हुआ है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं अपन। तो आप बॉक्स ओपन करेंगे तो आपको उसके अंदर एक और बॉक्स मिलेगा। आप इसको बाहर निकालेंगे तो इस तरह का एक और बॉक्स आपको उसके अंदर दिख जाएगा और इसमें लगी रहेगी सील आपकी साइड में। ये सील को आपको जो है वो ब्रेक करना है, तो मैं इसको ब्रेक करता हूँ। तो सील ब्रेक करने के बाद जब आप इसका बॉक्स ओपन करेंगे तो आपको सबसे पहले मिल जाएगा यूएसबी, जो माइक से कनेक्ट होगा। ये यूएसबी पोर्ट पे काम करता है। उसके बाद आपको मिलेगा यूज़र मैनुअल। इस मैनुअल में सारी सेटिंग समझाई गई हैं इस माइक्रोफ़ोन की। और उसके बाद आप बॉक्स में देखेंगे तो हमको मिलेगा ब्लू यटी ओरिजिनल माइक्रोफ़ोन। इसके डुप्लीकेट वर्जन्स भी आते हैं, तो आप ध्यान रखें कि इसको आप सिर्फ अमेज़ॉन से ही बुक करें ताकि आपको ओरिजिनल पीस ये मिल पाए। तो लुक वाइज हम देखें तो लुक पूरा मेटलिक बॉडी में आता है। लास्ट में आप देखेंगे तो आपको 3 अलग अलग पोर्ट्स मिलेंगे। इस पोर्ट्स में लगेगा उसका यूएसबी का केबल। यहाँ पे अगर माइक स्टैंड है तो आप लगा सकते हैं और लास्ट में आपको मिलेगा हेडफोन लगाने का जैक। तो ईयरफोन लगा के आप रियल टाइम में देख सकते हैं कि माइक्रोफोन में क्या रिकॉर्ड हो रहा है, आप उसको मॉनिटर कर सकते हैं। इसके बैक साइड में हम देखेंगे तो 2 बटन्स और हैं। पहला बटन जो है वो वॉल्यूम गेन का है। अब वॉल्यूम गेन इसमें आप माइक्रोफोन के थ्रू भी कर सकते हैं या फिर आप एडिटिंग सॉफ्टवेयर के थ्रू भी कर सकते हैं। उसके बाद इसमें दिए गए हैं अलग अलग पैटर्न मोड्स। तो पहला पैटर्न मोड आएगा आपका स्टीरियो, उसके बाद कार्डियोइड, उसके बाद बाई डायरेक्शनल एंड ओमनी डायरेक्शनल। तो जो आपका ब्लू यटी के साथ मैनुअल आएगी उसके अंदर सारी चीज़ें बताई गई हैं कि कौन कौन से पैटर्न में किस तरह से ये साउंड रिकॉर्ड करेगा। जैसे स्टीरियो में ये लेफ्ट और राइट साइड का अलग अलग साउंड रिकॉर्ड लेगा, और कार्डियोइड में अगर आप सिर्फ सामने का साउंड रिकॉर्ड करना चाहते हैं माइक्रोफोन के तो कार्डियोइड यूज़ होगा। ओमनी डायरेक्शन में चारों तरफ का साउंड ये माइक्रोफोन रिकॉर्ड कर लेगा, और बाई डायरेक्शन में अगर आप रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, इंटरव्यू ले रहे हैं, तो सामने जो बैठा है पीछे जो बैठा है उसकी रिकॉर्डिंग स्टोर होगी। तो लुक वाइज आप देखें तो ये एक बेहतरीन माइक्रोफ़ोन है। अगर आप यूट्यूबिंग करते हैं या पॉडकास्ट करते हैं तो ये माइक्रोफ़ोन बहुत बेहतरीन आपके लिए काम कर सकता है। इसकी साउंड रिकॉर्डिंग भी अच्छी है और मुझे पूरा 1 मंथ लगा है इसको रिसर्च करने के बाद मैंने ये बुलाया है, ऑर्डर किया है। ये मुझे पड़ा है 9,000 रुपये का अमेज़ॉन से, और इसकी जो MRP इस पर लिखी हुई है वो है 12,499। तो पहले मैं जो साउंड रिकॉर्डिंग करता था वो मैं करता था मेरे मोबाइल फ़ोन से, उसके बाद मैं बाद में सिंक्रोनाइज़ करता था वीडियो के साथ। बट अभी जब ये माइक्रोफोन आ गया है तो आप देख सकते हैं ये साउंड इसी से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो साउंड क्वालिटी भी आपको पता चल जाएगी। और आने वाले वीडियोस में सारे इसी माइक्रोफोन से रिकॉर्ड करूँगा तो साउंड क्वालिटी आपको और अच्छी मिलेगी। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इसको प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए आपके फ्रेंड्स के साथ, और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करी है तो कर लीजिए। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। थैंक यू।